एक बार एक बहुत बड़ा हाथी स्कूल में घुस आता है। सारे बच्चे इतने बड़े हाथी को देखकर डर जाते हैं। हाथी स्कूल में तोड़-फोड़ शुरू कर देता है। स्कूल के टीचर फोन करके पुलिस को बुला लेते हैं और पुलिस हाथी को लोहे की रस्सी से पकड़ लेती है और एक बड़े पिंजरे में बंद कर देती है। तभी वहां एक बड़ा बाज आता है और पिंजरा लेकर उड़ जाता है और हाथी को आजाद करता है। लेकिन हाथी फिर भी रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।